टू इन वन एम्पलीफायर है, ड्यूल एम्पलीफायर। एम्पलीफायर 1 जो 2000 वाट है, एम्पलीफायर जो 2 है वो 1000 वाट है। इसमें आप 4 माइक एक वक्त में चला सकते हैं। ये स्पेशल जो है मस्जिद के लिए डिज़ाइन किया गया है एम्पलीफायर, क्योंकि वहाँ पे डबल एम्पलीफायर यूज़ होते हैं। ऊपर हार्न के लिए एक अलहदा एम्पलीफायर होता है, नीचे कॉलम स्पीकर के लिए एक अलहदा एम्पलीफायर है। तो ये 2 इन 1 एम्पलीफायर है। इसमें ड्यूल एम्पलीफायर बना हुआ है। ये ऊपर 2000 वाट है एम्पलीफायर और नीचे जो है 1000 वाट है। अलहदा इसके मास्टर वॉल्यूम कंट्रोल है और इको साउंड भी इसका अलहदा है। ये इस एम्पलीफायर की बैक साइड है।